इस मछली को देखिए फ्रेंड्स, ये ऊपर से भी चल सकता है और पानी के अंदर से भी चल सकता है। ये किस टाइप का मछली है पता नहीं। देखिए ये पानी के अंदर चला आया, देखिए ठीक है। ये ऊपर भी चल सकता है। এইটা হ্যাঁ ঠিক আছে। থাম্বনেল নেব আমাকে নিবি না তাই দাঁড়া।